दिस इज आवर फर्स्ट क्वेश्चन. एवरेज वेट ऑफ 11 स्टूडेंट्स इन 30 kg इज 30 kg. इफ द एवरेज वेट इज इंक्रीज बाय 0.5 kg. एवरेज क्या होता है ये सबको पता है ना, क्या मैं एक्सप्लेन करूं? ओके, देखिए है क्या, आपके 11 स्टूडेंट्स का जो एवरेज वेट है वो 30 kg है, मतलब वो छोटी क्लास के होंगे, इतना कम तो कितना किसका होता है. इफ द एवरेज वेट इंक्रीज बाय 0.5 kg व्हेन सुरेश, मतलब कोई भी बंदा आ गया है, सुरेश वन ऑफ द स्टूडेंट लीव द ग्रुप, सो व्हाट इज द सुरेश वेट, मतलब एक बंदे ने उनकी ग्रुप को छोड़ दिया, मतलब 11 की जगह कितने रह गए, 10. इज इट क्लियर? यस सर. सो वी कैन सी टोटल वेट ऑफ 11 बाय 11 इक्वल टू 30 kg. यही है आपका एवरेज, ठीक है? यस. 11 को मैं टीम लिख देता हूँ, तो मतलब अपनी टीम ही होती है ना ये क्रिकेट में 11 प्लेयर्स की. सो टोटल वेट ऑफ टीम इज डिवाइड बाय 11 इक्वल टू 30. सो टोटल वेट इज 30 मल्टीप्लाइड बाय 11, दैट इज 330. इज इट क्लियर? नाउ वी आर सेइंग द एवरेज वेट इज इंक्रीजेस बाय 0.5 kg व्हेन सुरेश लेफ्ट. So that means weight, average weight is 30.5 now. That is average weight. Total team, total players are really wide. Players now are 10. So total weight of 10 players are 30.5 multiplied by 10, that is 305. So Suresh weight equal to 330 minus 305 equal to 25. Is it clear? Yes sir, फिर से एक बार repeat कर दो. तो हमें पता है 11 students का total weight है, average weight है 30 kg. So average is 30 kg. एवरेज इज 30 kg ऑफ 11 प्लेयर्स. सो टोटल वेट डिवाइड बाय 11 इक्वल टू 30. इज इट क्लियर? यस सर. ये टोटल वेट है कितने प्लेयर्स का? 11 प्लेयर का. सो टोटल राइट सर वेट ऑफ 11 इक्वल टू 30 मल्टीप्लाई बाय 11. इज इट क्लियर? यस सर. सो दिस वे वी गॉट द 330 आंसर. नाउ वन सुरेश लेफ्ट द टीम, सो व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द टीम नाउ? 10 प्लेयर्स. यस सर, 10, राइट. एंड एवरेज इज इंक्रीजेड बाय 0.5, दैट मींस नाउ एवरेज इज 30.5. सो वी कैन से total weight of 10, मतलब अब 10 प्लेयर बचे ना, so I am writing 10. 10 equal to increase by 0.5, that is 30 plus 0.5. Is it clear? Yes sir. So total weight of 10 equal to 30.5 multiply by 10, that is 305. Is it clear? Yes sir. So this is the next question. I want you to try it once, then I will explain. इसमें क्या है, पिछली बार हमने एक प्लेयर को ना हटा दिया था. Now we are not eliminating some person, we are replacing it. So थोड़ा सा सेम क्वेश्चन है लेकिन उसको थोड़ा ट्विस्ट करके किया. Now what we are saying,
our team, there are 8 person. Suppose person are P1 plus P2 plus P3 plus up to P7 plus 65 divided by 8 equal to 65 equal to average weight. Average weight we are supposing X. Is it clear? We don't know the average right now. What we are doing? We are adding weight of 8 person. We don't know the weight of P1 to P7, but we know the weight of the 8 person, which is 65. And divide by 8, and we are assuming the average weight is X. Is it clear? Hello? Yes, sir. Okay. So, when we are replacing weight 65 with some other person, suppose his weight is Y. Fine. So what we can do, first of all, we can find out the weight from P1 to P7. P1 plus up to P7 equal to 8x minus 65. Is it or not? Is it clear? Yes, sir. Now, yes, sir. I am replacing weight 65% with someone else. Suppose P1 plus up to P7 plus new person I am writing with N. And average, now total number of persons are again 8, and average weight is increased by 2.5. So that is your average weight. Is it clear? Is it clear? Yes, sir. Now we can do the math. P1 plus up to P7 plus N equal to 8x plus 8 into 2.5, that is, I think, 20, isn't it? Ujjwal, aa raha hai samajh mein? Yes, sir. Shraddha? Yes, sir. ये 8 को हमने ऊपर ले जाके 20 कैसे आएगा फिर से? बेटा ये 8 जाके 8 यहाँ पे डिवाइड में है ना, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा वहां पे, तो दोनों से मल्टीप्लाई होगा ना. हाँ ठीक है. सो दैट इज P1. सो ये हमें मिल गया. P1 से P7 का वेट हमने यहाँ पे निकाला, ये देखो निकाला है ना. तो इस वैल्यू को हम रिप्लेस कर देते हैं. दैट इज 8x माइनस 65 प्लस n इक्वल टू 8x प्लस 20. 8x से 8x कट गया. n इक्वल टू 20 प्लस 65, दैट इज 85. इज इट क्लियर? यस सर. Now the average or 20 number is 0. That means some of them are negative number. Then what is the question? At the most, how many may be greater than 0? Sir, on, I don't know. मतलब मेरा logic सही है कि नहीं, पर 19 होना चाहिए शायद answer. Answer 19 होना चाहिए. किसी वाले ने बोला है, अदिति ने भी 19 बोला है. Okay. So answer is 19. सपोज तुम्हारे पास 20 नंबर्स हैं, टोटल 20 नंबर्स हैं, ठीक है. और 20 में से इतने पूछा, हाउ मेनी मे बी ग्रेटर देन 0, दैट मींस हाउ मेनी नंबर्स कैन बी पॉजिटिव. सपोज यू आर टेकिंग ऑल द नंबर्स 1 1 1 1 1, दीज 19 नंबर्स आर 1, दीज आर 19 नंबर्स, एंड 20th नंबर इज डायरेक्टली माइनस 19, सो दैट इज 0. So total of this is 0. So that means maximum 19 out of 20 numbers can be positive. Is it clear? Yes, sir.
Now think about it and tell me the answer. Hello, sir. Hmm. 66.5. Near about. 63. 63 not at all possible. Sir, 69 kg. 69 is not possible. 64 is not possible. Sir, 67. अरे आंसर सही है भाई तुम्हारा. ओके लेट मी टेल यू अकॉर्डिंग टू अरुण वेट इज 65 to 72. ठीक है. एंड आफ्टर द अरुण हिज ब्रदर डज नॉट एग्री विद हिम एंड his brother think his weight is between 60 kg to 70 kg. तो उसके भाई के according weight क्या है? 60 से 70 के बीच में. And उसकी mother के according weight है less than 70, less than 68, less than equal to 68. So all three are correct. If all three are correct, पहली बार greater than है, मतलब 65 is not included and less than 72. So 72 is not included. So that is between 66 to 71. We are taking only integer value right now. And his brother thinks his weight is between 62, greater than 60. So we are taking 61 and less than, so that is 69. That is the probable. And her mother thinks weight cannot be greater than 68. Matlab 68 is included. So that means what weight we can include? 66 and 68 means lower limit is 66 and maximum limit is 68. So total weight, so weight could be either 66 or 67 or 68. And our question is find out the average. So average is 66 plus 67 plus 68 divided by 3, that is 67. So is it clear to all of you? Yes, sir. एंड जिसने भी 65 के नीचे और 68 के ऊपर बताया है दे नीड टू रीड द क्वेश्चन वेरी केयरफुली. व्हाई सो? बिकॉज क्वेश्चन में अलग से लिखा हुआ है क्या कि ऑल आर करेक्ट, दैट मींस मिनिमम और मैक्सिमम की जो रेंज है वो हम सप्रेस करते जा रहे हैं. सो 65 के नीचे और 68 के ऊपर तो हो ही नहीं सकता था. दिस इज द क्वेश्चन विच माइट टेक टाइम. सो अगर ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें डेज वगैरह हो, सो उस सेंस में आपको देखना चाहिए कि आपका इतना टाइम बचा है कि नहीं. ये क्वेश्चन है आपका, अ लाइब्रेरी हैज एन एवरेज विजिटर्स ऑन संडे एंड 240 ऑन अदर डे एंड द एवरेज नंबर ऑफ विजिटर्स पर डे इन अ मंथ यू नीड टू फाइंड आउट एंड द मंथ इज बिगनिंग विद द संडे. दैट मीन्स आपको डे, अगर नंबर ऑफ डेज इन अ मंथ या मंथ नंबर नहीं डिसाइडेड है तो उस केस में आप जो मंथ लेंगे वो 30 डेज का लेंगे. ठीक है, और इतने स्पेसिफिकली बोला है जो फर्स्ट डेट है वो संडे है. सो यू नीड टू थिंक अबाउट इट, हाउ मेनी संडेज इन दैट मंथ एंड देन यू नीड टू फाइंड आउट द टोटल एवरेज. इज इट क्लियर? 228. 228 नॉट पॉसिबल, not at all possible. Shraddha, आपको 228 क्यों लगा बच्चे? सर एक्चुअली मैंने 510 जो है संडे के लिए उसको 5 में दिया, मल्टीप्लाई किया, 240 जो है ऑर्डर्स देखो उसको 25 में मल्टीप्लाई किया और बाकी उसको मैंने 30 से दिया. सब कुछ किया आपने, तो आपने कुछ गलत किया है. देखो नॉर्मल डेज में 240 है, मतलब मिनिमम 240 लोग तो आते ही हैं, तो आपका 240 के नीचे तो आंसर आ नहीं सकता था. लेट मी एक्सप्लेन यू, हमारे पास पांच संडे आएंगे 510 डे वाले, तो ये मैंने लिख दिए. प्लस बाकी डेज कौन से होंगे आपके रिमेनिंग 25 डेज 240 वाले, और टोटल नंबर ऑफ डेज हमारे 30. इतना क्लियर है आपको?
हेलो इतना क्लियर है अमित? यस सर। अब देखिए मैंने क्या किया, ऊपर वाले जो अपना नॉमिनेटर है उसमें से 5 कॉमन ले लिया, ठीक है, 5 कॉमन लेके उसको नीचे डिवाइड से 30 से डिवाइड कर दिया तो मेरा 510 बचा, और इसमें से मैंने 5 कॉमन लिया 25 में से तो कितने क्या हो गया हमारा 5 चला गया, नीचे क्या हो गया 5 डिवाइड बाय 30 दैट इज 6। इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? नहीं है? यस सर। ठीक है, अब मेरी कैलकुलेशन बहुत सिंपल होगी, 240 मल्टीप्लाई बाय 50 इज 24 मल्टीप्लाई बाय 5 इज 120, आई नो दैट, ठीक है, सो माय कैलकुलेशन इज प्रीटी सिंपल, सो मेरा आंसर थोड़ा सा फास्ट निकल जाएगा जैसे आप लोगों ने किया था उसकी कंपैरिजन में। इज इट और नॉट? यस सर। मेरे को दो कॉम्प्लेक्स मल्टीप्लीकेशन नहीं करने पड़े तो इसलिए मेरा टाइम थोड़ा सा बच गया, इवन कॉम्प्लेक्स एडिशन भी नहीं करना पड़ा, बहुत सिंपल हो गया। इज इट क्लियर? यस सर।